यार, एसी का टेम्परेचर 16 डिग्री सेल्सियस से नीचे क्यों नहीं जाता? क्या प्रॉब्लम में है? सबसे पहली बात, 16 डिग्री सेल्सियस इज यूजुअली द लोएस्ट लिमिट सेट बाय मैन्युफैक्चरर्स। इससे नीचे कंप्रेसर एफिशिएंटली काम नहीं करता। अब समझो, 16 डिग्री सेल्सियस से नीचे टेम्परेचर पे कंप्रेसर ओवरवर्क करेगा, कूलिंग प्रोसेस इनएफिशिएंट हो जाता है और एनर्जी वेस्ट होती है। प्रो टिप, 24 से 26 डिग्री सेल्सियस पे रखना बेस्ट है। कंफर्ट और एनर्जी सेविंग दोनों मिलेगा। एसी को अननेसेसरली लो टेम्प पे मत चलाओ। तो नेक्स्ट टाइम 16 डिग्री सेल्सियस पे मत फंसना, स्मार्ट बनो और कंफर्ट एंजॉय करो।